रोहन ने आ गया है ने दसो क्लियर है जो तुम तो समझ आया थी जरा मैं तुम तो लिखवाया भी है पहले तो क्लियर हुआ संबंध की हूं ये नाउन yes, या प्रोनाउन के नाल होगा देखो इसको पहले नाउन शब्द लिखा है या नहीं रोहन समझ गए जी सर ठीक है राम भी नाम है रोहन जी नाम इसमें कह रहे है उसको नाम दूसरा है wakarisha komos wato komo komos wakonu komo nla samu

ग्रामर भी समझ आ रही है yes, yes, तो हम दसो यस सर रोहन यस सर ठीक है तब तो याद होएगा संबंध कुछ नहीं है कारक है हिंदी भाषा का हिंदी भाषा च इस दाइप है पंजाबी इससे दो प्रकार बस इना ही करना है इस तुम नहीं पढ़ना ना जुडिशरी आएगा ना एगजेक्टिव ਠੀਕ ਹੈ ਤਾਂ ਇਸ ਦੀ ਡੈਫੀਨੇਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ ਹੈ ਜਦ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਕਰ ਕਰਦੇ ਹੋ ਨਾ Rajasthan ਲਈ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਉੱਥੇ ਗਹਿਰਾਈ ਚ ਪੜਨਾ ਪੈਂਦਾ ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਨੂੰ ਯਾਦ ਹੈ ਇਸ ਵਾਰ ਵੀ ਤੇ ਪਿਛਲੀ ਵਾਰ ਵੀ Rajasthan Judiciary ਨੇ ਟੈਲੀਮ ਚ ਕਾਰਕ ਦਾ ਕੋਸ਼ ਨੂੰ ਪੁੱਛਿਆ ਸੀ 2021-22 ਦੇ ਵਿੱਚ 22 ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੁੱਛਿਆ ਸੀ ਕਰਤਾ ਕਾਰਕ ਦਾ ਮੈਨੂੰ ਯਾਦ ਹੈ ਠੀਕ ਪਰ ਇੱਥੇ ਇੰਨੀ ਗਹਿਰਾਈ ਚ ਪੜਨ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਨਹੀਂ ਹੈ ਸਿਰਫ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਰਿਭਾਸ਼ਾ ਉਦਾਹਰਣ ਤੇ ਪ੍ਰਕਾਰ ਇਹ ਬਾਤ 4-5 ਲਾਈਨਾਂ ਪਤਾ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਕਲੀਅਰ ਹੈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸੋ

Yes, sir. नहीं समझ नहीं। पहला समझ आया ना विद्यार्थी जीवन की जिंदगी का अहम हिस्सा है कलियर है वो समा हूं जो मनुख के चरित्र निर्माण होंगे चरित्र का निर्माण yes, होता sir. है yes, चरित्र चंगे गुणा चंगिया आतदा मतलब का समूह है समूह मतलब कलेक्शन का तो ही होगा हिंदी में भी है तो जेहो जही जे है जैसी मतलब आदता विद्यार्थी जीवन में बन जाए जिहा ही मनुष्य का चरित्र जैसी स्टूडेंट लाइफ में आपकी आदतें होंगी वैसा ही आपका चरित्र बन जाएगा अनुशासन चंगे जीवन दी रीढ़ दी हड्डी बोन। हिंदी में रीढ़ की हड्डी है ना Yes सर अनुशासन तो भावन नियमों का पालन करना ओके अपने मन दे कूड़े दिया वांगा निको वांगा मतलब लगाओ लंबा में नियमित रखना है नियमित मतलब कंट्रोल में रखना जिंदगी में हर एक पड़ाव पे अनुशासन का महत्व अति हर मोड़ से इस दि मोड़ है जिंदगी ये कोई भी पड़ाव हो आपको तो अनुशासन का तो महत्व और अनुशासन में कुछ न पड़ेगी ही पड़ेगी नियमित रहना रखना कोशिश गुस्सा रोहन कोचिंग पे डगे हो कुछ सर ये सेकंड लास्ट वर्ड का मीनिंग क्या होगा? लोड ज़रूरत। लोड ज़रूरत। ठीक है ना? ये लक्षण होगा है यूनिक। अनोखा भी लिख सकते हैं। ठीक है और अजय यहाँ यूनिक

निम्नार्थना लिखो डाउन टू डी सेंसिटिव डी सेंसिटिव तो अपने समस्या वाले हल पूछना हल है किसी एक अनुशासित तो विद्यार्थी के लक्षण इत्यादि है लक्षण लक्षण लिखो लक्षण और चंगा विद्यार्थी सिर्फ स्कूल मतलब विच ही नहीं सगो सगो मतलब ओल दो घर विच अपने आड़े दुआले मतलब आस पास भी अनुशासन का पालन करता है पालन मतलब पालन कोई क्वेश्चन होंगे सर पूछो रोहन जी मिस्टर रवि प्रस्तु रोहन जी तो अडवी क्वेश्चन नहीं विद्यार्थी को की की लिखो वेस्ट हमने ईगो दास शिकार होके अनुशासनु गुनामी संदेह लग गया कुछ लोग वेस्ट या अन्य साइट पर लिख लो की

कंसेप्ट हिंदी में एक गलत धारणा है या ओपिनियन भी हिंदी के तार में रोहन क्लियर है देखो जी सर गलत धारणा है समुची मतलब होल कुदरत नियमा विच बच्ची मतलब

चीज बननी हुई है बच्ची हुई दिन चढ़ता है रात फैलती है और एक ترتیب ترتیب है सीक्वेंस अनुसार मौसम बदल रहे हैं हाल लिखो देखो सीक्वेंस नहीं, पर ये सारे शब्द में दुन ढूंढनी पड़ेगी हटा देंगे पर फिलहाल एक बार लिख लो ट्रांसले अनुसार अकॉर्डिंग मौसम सीजन बदलते रहते हैं समुचा थोड़ा तो लग गया मतलब ब्रह्मांड यूनिवर्स अनुशासनबाद डिसपलिन है खुद बरत तथा अनुशासन जो लेक्चर डाग से है रताकुवी रताकुवी लिखो थोड़ा सा भी नियत लिखो रता कुवी इसे तो हिंदी में कहते थोड़ा सा भी पंजाबी में कहते रता कुवी पंग होवे ता

भंग हो जाए जिंदगी का आनंद लेने लिए अनुशासन जरूरी है कभी हम फिर लिंद का आनंद लेने के लिए अनुशासन जरूरी है नियमबद्धता बींग डिसिप्लिन गुलामी नहीं है भी ये भी याद रखना चाहिए, चाहिए है ये भी याद रखना चाहिए चाहिदा पंजाबी चाहिए कि आजादी दिया भी अपन सीमाव सीमाएं बाउंड्रीज होंगी याद रखना चाहिए आजादी की भी अपनी बाउंड्री है लिमिट है बेमुहारी बेमुहारी लिख लो अनकंट्रोल्ड अनकंट्रोल्ड बेमुहारी आजादी अनकंट्रोल्ड आजादी बर्बादी है सारे बन सकती है ਕੁੱਝ ਵਿਦਿਆਰਥੀ ਅਧਿਆਪਕ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਨਾ ਮੰਨਣ ਕਹਿਣਾ ਨਾ ਮੰਨਣ ਜੋ ਕਹਤੇ ਹਨ ਕਰਨੇ ਨਹੀਂ ਉਹ ਨਾ ਮੰਨਣਾ ਹੁੰਦਾ ਵਿਦਿਅਕ ਮਹੌਲ ਭੰਕਰਨ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨਲ এনवायरमेंट ਮਾਹੌਲ ਹੁੰਦਾ ਹੈ এনवायरमेंट ਭੰਗ ਕਰਨਾ ਮਤਲਬ ਨੂੰ ਡਿਸਟਰਬ ਕਰਨਾ ਆਪਣੀ ਸ਼ਾਨ ਸਮਝਣ ਲੱਗਦੇ ਹਨ ਅਤੇ ਬੇਸਮਝੀ ਵਿੱਚ ਆਪਣਾ ਭਵਿੱਖ ਮਤਲਬ ਸੀਚ

ओके सर तो बस इतना ही आज से मैं क्लास नोट्स पे तो लिखे हुए पेज दे ते ये सारा दोबारा लिख के पेज दे ठीक है ऐसे नेक्स्ट थ्री पैराग्राफ चालीस मिनट डिस्कस कराएंगे क्लास आपको पर। बिंदी पैराग्राफ ठीक है okay, सर रुहिम जी तो आधा भी क्वेश्चन तीन फोटो लो कामिया ठीक है ਸੋ ਲਓ ਫਿਰ ਦੋ ਕੱਲ ਮਿਲਦੇ ਹਾਂ ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਲਿਖ ਕੇ ਹੁਣੇ ਭੇਜ ਦੋ 10 ਵਜੇ ਤੋਂ ਘੱਟ ਨਹੀਂ 15 ਮਿੰਟ ਵਿੱਚ ਲਿਖ ਸਕਦੇ ਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਦੇਖੀ ਲਿਖਣਾ ਸਪੀਡ ਹੈ ਠੰਡੀ ਸਾਰਾ ਕੰਮ ਹੋ ਜਾਏਗਾ ਹੋਮਵਰਕ ਵੀ ਵਿੱਚ ਠੀਕ ਹੈ ਥੋਕੇ ਸਾਂਭੀ ਥੈਂਕ ਯੂ ਸਰ ਬਈ ਜੀ ਜੀ ਐਮ ਟੂ